सरप्राइज। मुझे पता नहीं था आपके बॉस साथ में हैं। तभी वह अंदर चली जाती। तब लड़का बॉस को बैठने के लिए कहता। फिर बॉस लड़के से कहते, तेरी बीवी तो बहुत सुंदर है, मैं तेरा प्रमोशन कर दूंगा, बस तू एक रात के लिए अपनी बीवी दे दे। तभी लड़के को गुस्सा आता। तब बॉस कहते, एक ही रात की तो बात है। तब लड़का कहता, मैं अपनी पत्नी से पूछ कर आता हूँ। कुछ देर बाद लड़का आता, आप जाओ अंदर। तब बॉस खुश होकर अंदर जाते हैं। लेकिन अब आगे जो हुआ, कौन कौन अपनी माँ को चाहता है, आज वही इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करेगा। तभी मैडम जोर जोर से चिल्लाने लगती। तभी मैडम का पति आता और कहता, तुम्हारी हरकत सब सीसीटीवी कैमरे रिकॉर्ड हो चुकी है। तब बॉस कहता, वीडियो वायरल मत करना, मैं तुम्हारा प्रमोशन ऐसे ही कर दूंगा।